तो गाइस आज मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ कि मैंने कभी सोचा भी नहीं था सपने में। तो आज सुबह 5 बजे मैं चला गया था रनिंग करने। रनिंग का मौसम बहुत बढ़िया था आज। फिर रनिंग से आया मैं घर में थोड़ा आग सेका, फिर उसके बाद मैंने बनाया खाना और खा के निकल गया मैं अपने बैंक के लिए रेडी होने। रेडी होकर मैं चला गया बैंक। बैंक में कुछ काम था, फिर वहाँ से आया घर। घर से मैं फिर शाम को चला गया अपने दोस्त के साथ अड्डा मारने। अड्डा मार कर आया हुआ देखा पर रात हो गया है, और घर में आते ही मम्मी ने कुछ ऐसा